सो ये देखिपे कौ भाया माने सफा है जगह गुड़ा गोटे पिकनिक स्पॉट रे ये करवा कथा नुह एक्चुअली ये बहुत किसी जिनस पड़ी से कही हम ना छाड़ वेलकम बैक दिस चैनल जय जगन्नाथ कमी अच्छा समस्ते आशा करूँ समस्त भल थे। सो आज आम गोटे वाटरफॉल भी जाऊँ गोटे सिक्रेट वाटरफॉल पार्सल नाप आम ये पलि आसलु आम मु राकेश जिनेश दादा और सागर नने बुलू सार सब आम समस्ते जाऊँ पार्सल नहीं आसू तो ये आम बाहर प्राय 11टा 12टा है देखा जाऊ कौन हो चलो वाटरफॉल देखा कौन नहीं कौन करवा चलो এটা হচ্ছে চিকেন দোকান কেতে দিন হওয়া দেখো এইভাবে নেবা কেতে নেবা দেখ দেখো এই হিসাବରେ এইଠୁ ଚିକେନ ଟିକେ ନେଇଯିବା। हेलो चलना ना बहुत बड़ा तो आगरे बुलू आउ सागर नने जाऊँ यहाँ ऊपर मुंडा ये किसी देखा जाऊनी यहाँ हूँ बलम आठू ये गोटे बाट अच्छे सेपटे जावाक पड़ो आम अपेक्षा मानी ये मैंने सब लेट कर खली पानी बोतल सब आणुंट मैंने तो किए सीट अच्छे ये जा तो बाइक जा आधा किलोमीटर कहाँ चली चल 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 जीव हाँ गाड़ी छाड़ी पड़े कहाँ तुम गाड़ी किए नहीं जाऊँ किसी नहीं तो चलो चलो तो रोड रू ये किसी बाट अच्छे यहाँ पितावली भवन नाम ये सब गाड़ी फाड़ी रखी दौरान ये चल चल जाऊँ आओ राकेश जाओ चलो चलो चलो
चलो बनवास चलू बनवास खरा प्रबल जहाँ पानी नहीं हो वाओ वाटर क्रॉसिंग बनवास गला भाई लगुच ना पूरा मैंने राम बनवास कहानी शेष 2 घंटा भाई बनवास वाओ नाइस जंगल तो यहाँ है वाटरफॉल देखिपे हाई कर दियो लोकेशन देखवा यही पटे आसे हमें एक्चुअली जंगल में गोटे शूट अच्छे तो जगाटे खोजु एक्चुअली पाऊनु देखा ये कौटी गोटे करवा चली माटी हांडी चिकेन सो ये देखिपे कौ भाया माने सफा है जगह गुड़ा गोटे पिकनिक स्पॉट रे ये करवा कथा नुह एक्चुअली ये बहुत किसी जिनस पड़ी सेगुड़ा कही हम ना छाड़ एक्चुअली जंगल मैन आम गोटे शूटिंग करूँ से लेट टिके होगला और वाटरफॉल देखिपे देखा वाटरफॉल ऊपर को जाऊँ मैंने कौन कौन बहवा को पड़ू देखिपे ब्लॉग कर माने ये गोटे असुविधा हम निहाती बहुत रिस्क जगह देखने जमा पड़ू सब ये गाधौ राकेश देखो याठू भी माने आहरी ऊपर पुणी आउ गोटे लेवल अच्छे जेनेस दादा जाइए ऊपर को भावुँ टिके ऊपर को जाकि पलि आसे आपटे भ्यूटा देखेदेवी ऊपर केमती देखा कहे ओहो ये देखिपे धीरे धीरे मुझे जाऊँ वाओ जेनेस दादा हेलो हेलो यहाँ एक्चुअली टॉप ऊपर ये गोटे गच अच्छे तो यहाँ हूँ वाटरफॉल टॉप जगह देखिपे सब पानी अच्छे पानी सब अच्छे एपटे और सकालू आसिक माने 3टा है अब टोटाली खाइनु तो भयस भी कमी जाऊँगी आहरी ऊपर को भी आहरी बहुत जगह अच्छे बहुत थक गली तो मुझे किसीटा भ्यू देखा यार देख
तो अबे आम बिरियानी बाढ़ा बुढ़ी चलती खली एपटे दियो केते 140 तो वाटरफॉल तले गोटे मजा आउ कैसा अच्छा तो मो यहाँ पड़ला तो एबे एपटे खाना पीना बाढ़ा बुढ़ी चलती खाई खुआ सारा तापर घर को छु यहाँ हूँ बिरियानी टिके What is this? Wow. Nice. का कैसा है नहीं हाँ तो अनु टोटाली आती जी देखो तो से पिटिब धरिकी नहीं एपटे नहीं चलो खाइबा तो ये आम खाना पीना सरला आने सब फोटो उठाऊँ देख पारे वाटरफॉल फोटो उठाऊँ मैंने सीधा आम ए घर को बाहर संध्या भी होगला तो जा घर को जदि भिडियोटी भल लगी लाइक करूँ कमेंट करूँ शेयर करूँ आउ चैनल को सब्सक्राइब करूँ फेसबुक आउ इंस्टाग्राम जदि फॉलो करना फॉलो करूँ तो आज बुलूर पोज देखो बुलू सार हाय सार हाय बुलू सार सार बुलू एक्चुअली चलो बाय बाय।